तो मैं आपसे 3 सवाल पूछूंगा, आपको उन तीनों सवाल के गलत ही जवाब देना है और मैं उसके लिए आपको 10,000 रुपए दूंगा। ठीक है ठीक है। तो ये बताइए कि जंगल का राजा कौन है? कुत्ता। और बॉलीवुड का किंग कौन है? राजपाल यादव। और आईपीएल का किंग कौन है? देखिए, इसके लिए आप मुझे 10,000 रुपए दे या 10 करोड़ रुपए, मैं इसके लिए गलत जवाब नहीं दूंगा। आईपीएल का किंग एक ही है, वो भी विराट कोहली।